दोस्तों, मैं हूँ दिव्या और मैं रांची के छोटे से पीजी में रहती हूँ। क्या सोच रहे हैं? आज इस वक्त टाइम क्या हो रहा है? 4:26 मैं वीडियो बना रही हूँ। ये मेरा ऑफिस टाइम है और टाइम मैं ऑफिस में रहती हूँ, पर कल के पार्टी की वजह से मैं तबीयत जो है ख़राब हो गया है और ड्यूटी मैं नहा धोआ के सुबह रेडी हो गई थी, घर से निकल भी गई थी, बट मैं ड्यूटी नहीं जा पाई और मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। समझ में नहीं आ रहा क्या ही करें। गाइस, हम बीमार हो गए हैं, बस और कुछ नहीं।